हे गाइस, गुड मॉर्निंग। होप यू आर डूइंग फाइन। तो आज मेरे दिन और मेरे वीडियो की शुरुआत होती है इन नादान परिंदों से। ये लोग हर दिन की तरह आज भी हमारे यहाँ ब्रेकफास्ट करने के लिए आए थे और ये लोग ब्रेकफास्ट में दाना खाते हैं एंड मेरे मम्मी पापा इनको बड़े चाव से खिलाते हैं। तो ये खूबसूरत सा नज़ारा रिकॉर्ड करने के लिए मेरी मम्मी ने मुझे स्पेशली यहाँ पे बुलाया था। होप यू एंजॉय दिस वीडियो। मटक्कली मटक्कली मसक्कली मसक्कली मटक्कली मटक्कली मसक्कली मसक्कली मटक्कली मटक्कली मसक्कली मसक्कली मटक्कली मटक्कली